हेलो फ्रेंट्स हमारे आज के सिननिम्स कुछ इस तरह से हैं कैंडिड कैंडिड मीन्स स्पष्टवादी जो इनसान फ्रैंक है ब्लंट है आउट स्पोकन स्ट्रेट फारवर्ड उसे हम कहेंगे कैंडिड तो इसको synonymous हो गए frank, blunt, outspoken and straightforward next is contagious तो दोस्तों ये word काफी आजकल भी सुना होगा आपने, करोना के समय में COVID-19 के समय में कि जो easily fell जाए, infectious जो easily एक जगा से दूसरी जगा spread हो जाए, ठीक है pass on हो जाए, जैसे कोई fashion आ गया, for example कोई भी fashion आ जाता है, तो जल्दी से pass होनों हो जाता है एक इंसान से दूसरे इंसान में, उसी तरह से ये जो contagious है इसका meaning भी ये ही है, जो easily spread हो जाए, एक जगा से दूसरी जगा तो जदातर ये बिमारियों के लिए use करते हैं, फ्लू के लिए word तो इसके similar word में catching भी आ जाएगा फिर, ठीक है दोस्तों, catching and infectious friends, next word is chaste chaste means पवित्र, pure virtuous, undefiled, clean जो चीज एक तम पवित्र है, and virtuous mean man, जैसे हम बोलते है man of virtue high moral standards का इंसान and undefiled mean free from corruption, free from evil तो एक तरह से वो भी पवित्र हुआ तो यह है word, pure, clean, virtuous and undefiled, which are similar to chaste, comment होता है दोस्तों परशनसा करना एक तरह से praise करना जैसे किसी company में कोई employee है अच्छा काम करता है, तो उसे commendation बगएरा दी जाती है, या cash prize हो सकता है या कोई momento बगएरा, तो एक तरह से यह क्या हो गया, praise, applaud and compliment इसों इसके similar words यहीं है praise, applaud, compliment conceal दोस्तों conceal क्या होता है, चिपाना और चिपाने को हम और भी words, similar words क्या है hide हो गया, whale disguise, shroud whale बोलते हैं ना friends whale of mist over the mountains मतलब mountain छोपे हुए हैं mist के अंदर, और disguise, भेश बदलना जैसे कोई अपनी दाड़ी मूच बढ़ा के अपने original face को चुपाने के लिए disguise होते हैं, दूसरों से फिल्मों में देखा हुआ जासूस बन जाते हैं लोग and इस तरह से इसको हम याद रख सकते हैं, conceal को means disguise whale, hide and shroud our next word is confess, confess mean कबूल कर लेना, admit करना acknowledge करना किसी चीज़ को and याद रख सकते हैं आप above as well as on सबका similar meaning है दोस्तो conquer, दोस्तो आपने सुना होगा love conquers all, जीतना means प्यार सबको जीत सकता है, तो इस से little word होगे, win, overcome vanquish and triumph, अगर consolation की बात करें, तो इसका meaning होता है सांतवना देना, किसी के साथ कोई बुरी घटना हो जाती है, तो हम उसको console करते हैं तो इसके similar word है, solace comfort, sympathy and hopefulness convict means अपराधी तो इस अपराधी के similar word है, criminal prisoner भी कह सकते हैं and captive and last is copious means whipple, नाम भी होता है दोस्तो लड़कों का, इसका मतलब होता है, एक plentiful, बहुत जादा मातरा में, ample, abundant and adequate friends ये थे हमारे आज के 10 synonyms, अभी तक हमने 30 cover कर ले हैं, frequently, gradually आगे देरे देरे और सीखते जाएंगे तब तक के लिए, thank you very much